नमस्कार दोस्तों, आप सबको स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में बताने वाले कि इनफिनिक्स मोबाइल में साउंड को कैसे बढ़ाई। आपका जो है साउंड फुल भी रहेगा, उसके बाद में भी आपका जो मोबाइल है वो साउंड नहीं सुनाई देगा। यहाँ पे देख सकते हैं लाइव प्रूफ के साथ इनफिनिक्स मोबाइल है। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। तो चलिए यहाँ पे अपने मोबाइल के मैं सेटिंग में आ जा रहा हूँ। सेटिंग में आ जाने के बाद में आपको यहाँ पे साउंड पे आपको क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में जितना भी सब कुछ है वॉल्यूम ये सबको फुल कर देना है। उसके बाद में आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली सी यहाँ पे इस सबको ऑन कर सकते हैं मन होगा तो, नहीं तो इसको ऑफ कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको बैक करना होगा। तो चलिए बैक करते हैं। बैक करने के बाद में यहाँ पे आपको सर्च बार में सर्च करना है मोनो सर्च करेंगे। यहाँ पे मोनो ऑडियो, तो मोनो ऑडियो के आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में ये जो यहाँ पे देख सकते हैं मोनो ऑडियो, तो मोनो ऑडियो को क्या करना है, ये ऑफ रहेगा तो इसको ऑन करना होगा। ऑन करने के बाद में ये जो है यहाँ पे रहेगा तो इसको राइट करके इसको पूरा फुल कर देना है। उसके बाद में कुछ नहीं करना है, सिंपली से इसको बैक कर देना है। उसके बाद में एक और आपको सेटिंग बता रहा हूँ, वो आपको सेटिंग कर देना है। उसके बाद में आप अपने मोबाइल को वीडियो जो देखेंगे उसका साउंड बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे पहले पाउंड दबा के रखना है। दबा के रखने के बाद में यहाँ पे आपका रीस्टार्ट मोबाइल को कर देना है एक बार। उसके बाद में जो खुल जाएगा मोबाइल। उसके बाद में आप चलाएंगे तो वीडियो, तो जो कि आपका जो साउंड है वो साउंड प्रॉब्लम हट जाएगा। ऑटोमेटिकली से आपका जो मोबाइल है स्विच ऑफ होगा तो खुलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये जो इनफिनिक्स मोबाइल है इसका लॉक मतलब स्विच ऑफ से खुल रहा है। जब तक ये मोबाइल खुल रहा है तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो ये देख सकते हैं ये जो लॉक मतलब स्विच ऑफ किया था, रीस्टार्ट मारा था तो मोबाइल खुल गया है। तो ये लॉक खोल दे रहे हैं। खोल देने के बाद में चलिए यहाँ पे यूट्यूब में आ जा रहा हूँ। यूट्यूब में आ जाने के बाद में यहाँ पे आपको चलाकर कोई एक वीडियो दिखा दे रहा हूँ। सॉरी नेट बंद था इसलिए नहीं हुआ। यहाँ पे चलिए एक चैनल को एक किसी का भी सर्च करता हूँ। चलिए मैं अपना ही सर्च कर देता हूँ, इम्तियाज क्रिएशन। सर्च किया। सर्च करने के बाद में कोई सा एक वीडियो आपको चलाकर यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं जो साउंड है वो साउंड पूरा साउंड जो है वो अच्छा तरह से सुनाई दे रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।